आखिर मौसम विभाग की भविष्यवाणी सच साबित हुई। सोमवार सुबह से लगातार झमाझम बारिश शुरू हो गई है। बारिश से क्षेत्र में तापमान में काफ़ी कमी देखने को मिल रही है। जहां कल तक तापमान 25 से 30 डिग्री के आसपास था, वहीं सोमवार को बारिश के चलते तापमान 18 डिग्री के आसपास पहुंच चुका है। बारिश होने से जंगलों में लगी आग भी पूरी तरह से बुझ चुकी है, जिस कारण विभाग ने राहत की सांस ली है। बारिश होने से क्षेत्र के किसानों के भी चेहरे खिल गए हैं, क्योंकि आजकल क्षेत्र में धान व मडवा की फसल बोई जा रही है। वहीं लोग को पेयजल समस्या से भी राहत मिलती नजर आ रही है। लोहाघाट से लक्ष्मण बिष्ट की रिपोर्ट।